अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारे पास है हायर की टॉप लोड वॉशिंग मशीन जिसमें आवाज़ का मसला था। तो इसका गियर बॉक्स ख़राब था। आज हम इसका गियर बॉक्स रिप्लेस करेंगे। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। ये नया गियर बॉक्स हम इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं। पुराना गियर बॉक्स हमने पहले ही खोल लिया था। अब इसकी सारी फिटिंग करेंगे। एटीएम कार्ड जड़ा वो नहीं चल रहा मैं वीडियो स्टार्ट वीडियो सारी बना लिया फिर बाद में छोटा कर लिया करेंगे यहाँ जाकर बंदा रोला पा लेंगे बैग ला के यार भैन को लाने वाला तो 10 घंटे लग जाने स्वाद नहीं निकले तो होशियार रख लिया को दे दिया
तो अब हम इसको चेक करते हैं कि इसकी अब तो आवाज़ नहीं आती। स्पिन पे हमने इसको ऑन किया, मशीन हमारी स्टार्ट हो गई है, ड्रम घूम रहा है। तो बिल्कुल ये साउंडलेस हो गई है, अब किसी किस्म की इसकी आवाज़ नहीं है।